ये मैं हूँ और ये मेरे सारे दोस्त हैं और हमारी बारबेक्यू पार्टी है। अस्सलाम वालेकुम गाइस, ये वो गली है जिस गली में आज तिक्का पार्टी होगी। ये बीच में यहाँ ग्रिल लगी हुई है और इस साइड पे हमने तिक्का पार्टी करनी है। ये ऊपर लाइटनिंग भी इधर होगी और ये गली के सब दोस्त अभी डिसाइड हो रहा है, सब अपनी चीज़ें लेने जा रहे हैं। तो मिलते हैं आपको चीज़ें डिसाइड के बाद। ये सुत्ता ही उठा है सीधा ही सीधा हो गया। तो 3 तो बज गए। Okay, ready? Really? 1, 2, 3, go. And here we go. सो गाइस, ये अंगीठियाँ और कोयले आ चुके हैं और बस तौफीक का इंतज़ार किया जा रहा है। बाकी सब गली रेडी हो गई है, लाइट वाइट लग गई है और बस अब आता है वो तो शुरू करते हैं। और भाई हेलो जल्दी बोतल पी गिलास चाहिए। कमलेश बाबू लगे हुए हैं फुल मौज। जानवर है एक जानवर खिला। नहीं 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 को ओह गिर गया।